फैक्ट नंबर 1, बैरल आई फिश, इसकी आंखें पारदर्शी सिर के अंदर होती हैं। फैक्ट नंबर 2, सुरिनाम टोड, इसके बच्चे माँ की पीठ से बाहर निकलते हैं। फैक्ट नंबर 3, ऑरफिश, ये दुनिया की सबसे लंबी हड्डी वाली मछलियों में से एक है। फैक्ट नंबर 4, वाइपर फिश, इसके दांत इतने बड़े होते हैं कि मुंह बंद होने पर भी दिखाई देते हैं। फैक्ट नंबर 5, मैरबू स्टॉर, इसके गले के नीचे एक बड़ी थैली होती है। फैक्ट नंबर 6, पोइटेजिन, इसके बच्चों के पंखों पर छोटे पंजे होते हैं। फैक्ट नंबर 7, सेक्रेटरी बर्ड, ये अपने पैरों से शिकार पर जोरदार वार करता है। फैक्ट नंबर 8, हैमरहेड वर्म, इसका सिर बिल्कुल हथौड़े जैसा दिखता है। फैक्ट नंबर 9, सी एंजल, ये बिना खोल वाला छोटा समुद्री जीव है। फैक्ट नंबर 10, मार्कहोर, इसके घुमावदार सींग इसे बेहद अनोखा बनाते हैं।